हमने हंस कर छोड़ दिया उसे भी, जिसे पाने के लिए बहुत रोया करते थे। आपका अतीत चाहे कितना बुरा क्यों ना हो, आपका भविष्य अभी भी बेदाग है। रास्ते भागे वहां से, कबीर कुआं एक है पानी भरे अनेक, बर्तन में ही भेद है पानी सब में एक। जाति न पूछो साधु की, खुद की औकात होगी तो दुनिया कद्र करेगी, किसी के दाएं बाएं खड़े रहने से किरदार ऊंचे नहीं होते। ओ बड़े पैसे शरीक बिल्लो वेरे, जिंदगी में उन्हें प्राथमिकता कभी न दें जिनके लिए आप विकल्प मात्र हैं। मैं जगता हूँ हर सुबह, चमकना मेरा काम है, मैं आफ्ताब हूँ मुझे ढलना अच्छा लगता है, मैं सपनों का सौदागर हूँ मुझे नींद नहीं आती, मुझे चलना अच्छा लगता है। चले तो कट ही जाएगा। हदे अदब की बात थी, हदे अदब में रह गई, मैंने कहा मैं चला, उसने कहा कि जाइए। मेरे पिछड़े आसमान जमीन पर रहता है जब पैसा पास हो तो, जहर लगती है दुनिया की रौनक जब दिल उदास हो तो। हमसे पूछो कि मोहब्बत में खसारा क्या है, जान लेकर भी कोई पूछे कि हारा क्या है, एक उम्र कटी है जिनकी वफादारी में, वो कहते हैं तुम तो पागल हो तुम्हारा क्या है। आँख भर आई है दिल। अपने दिमाग से मेरा पुराना वर्जन हटा दे, वो खत्म हो चुका है। गोरी पर्सी बड़ों दी पक ठक ललकार सुने हाथ। इसीलिए तो किसी को बताने वाला नहीं कि तेरा मेरा ताल्लुक जमाने वाला नहीं, पलट के आ ही गए हो तो इतना ध्यान रहे, तुम्हारा दोस्त हूँ लेकिन पुराने वाला नहीं। असली खेल वहीं से शुरू होगा जहां आपको लगे कि सब खत्म हो चुका है। आज फिर जीने की मोहब्बत दिल में नाकाम लेकर मर गया था, हाथों में जहर का जाम लेकर मर गया था, अब सारा शक तुझ पर आएगा लड़की, वो लड़का तेरा नाम लेकर मर गया था। मैं वाकिफ हो गया हूँ उसकी बेवफाई से दोस्तों, वो जिद पर आए तो अपना बाप तक बदल दे। मेरा गम है अब मैं हूँ मैं क्या करूँ, मैं पापी हूँ पाप को बयां करूँ, कलेजा चीर देंगे चाहे पृथ्वी या मंगल से हो, शेर राजा होता है चाहे किसी भी जंगल से हो। गोरी पर्सी बड़ों दी पक ठक ललकार सुन। शामे गम बांटने को शहर में कोई नहीं है,
कटती है तन्हा वक्त काटने को कोई नहीं है। जहन में ख्वाब है और जिंदगी पहेली है। दिन में काम करता हूँ और रात अकेली है। आ जाता है जुबां पर। इस कदर रास आने लगी तन्हाई मुझे, अब अपना साया भी साथ हो तो भीड़ लगती है। नए नए हो एहतराम सीख जाओगे, कबीले में आए हो अभी सलाम सीख जाओगे। पेड़ वो अच्छे होते हैं जो ज्यादा मुड़े नहीं, हम परिंदों में भी उसे पालते हैं जो ज्यादा उड़े नहीं। मेरी हर खुशी यूं ही अधूरी रहेगी, जाना जब तक हम में ये दूरी रहेगी। तेरी कुर्बत के बगैर मैं जीना नहीं चाहता, अलबत्ता सांस लेना मेरी मजबूरी रहेगी। कबीर कुआं एक है पानी भरे अनेक, बर्तन में ही भेद है पानी सब में एक। जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजियो ज्ञान। जिंदगी में उन्हें प्राथमिकता कभी न दें, जिनके लिए आप विकल्प मात्र हैं। मैं जगता हूँ हर सुबह, चमकना मेरा काम है। मैं आफताब हूँ, मुझे ढलना अच्छा लगता है। मैं सपनों का सौदागर हूँ, मुझे नींद नहीं आती, मुझे चलना अच्छा लगता है। चले तो कट ही जाए। मिलेंगे तुमसे किसी दिन, कुछ तो बाकी है तुम्हारा मेरे पास। हमारी अटरिया पे आया है सब। जो बीत गया वो वक्त का खेल था, अब हम खेलेंगे और वक्त देखेगा। अब लोग आकर के पूछते हैं मुझसे, क्यों मौत से तुझको दिल लगी है। पर मैं इन दिनों जो जी रहा हूँ, क्या ये भी कोई जिंदगी है। जिंदगी तो तेरे साथ चाय पीने में थी, जिंदगी तो तुझ में थी और तू मेरे सीने में थी। सीने में मगर अब बचा ही क्या है, सिगरेट जलती है बस और धुआं ही धुआं है। तेरी रुखसती से जरा भी नाराजगी नहीं है, मेरे साथ अक्सर ऐसा ही होता रहा है। कायनात की सारी खुशियां, दौलत शौहरत सब कुछ बर्बाद है, जब तक मुझको तेरे हाथों का वो छूना याद है। तेरा मिलना तो यार फिर कुछ भी नहीं, व्हाट्सएप की चैट तक पूछ ले मुँह जुबानी याद है। कैसे भूल जाऊं तेरा मुझको ये कहना कि तू तो यार बिल्कुल परीजा है। मैं ये सब बातें कहीं से भी सोच कर सुना रहा हूँ, मैं कोई कहानी नहीं यार दास्तान बता रहा हूँ। देख तेरे लिए मैंने किया बहुत कुछ था, इसे प्यार समझना ऐसा नहीं जता रहा हूँ। हाँ गलतियाँ मुझ में भी रही तो होगी, आखिर इंसान हूँ मुझ में कमी तो होगी। 100 रातें अगर मैंने गमों की सही है, 1-2 रातें तूने भी सही तो होगी। तेरे उस शहर से जाने के बाद मैं तेरे उस किराए के मकान में गया था, और तेरी फेंकी हुई उन बेकार की चीजों को अपने साथ ले आया, और उनको अपने कमरे में इस तरह सजा कर रखा है कि लगता है पूरे कमरे में सुकून बिखरा पड़ा है। मैं तेरी उन चीजों को खुद भी हाथ नहीं लगाता हूँ, बस देखता रहता हूँ और बेवजह मुस्कुराता हूँ। पता है जब मैं उससे पहली दफा मिला था, हंसी गायब थी उसकी, रुमाल आंसुओं से भीगा हुआ था। मुझको तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि सबको हंसाने वाला इंसान इतना टूटा हुआ था। उसके गम सुनकर अपने घर जब आया,
मुझको अपने गमों में खुशियां नजर आ रही थी, मैं उस लड़की को उदास कैसे देखता, वो लड़की जो सबको हंसा रही थी। फिर अगले दिन जब हम मिले तो उसने पूछा, लिखा है कभी कुछ मेरे बारे? मैं बोला, कल रात सो नहीं पाया जब तक नहीं लिखा कुछ तेरे बारे। उसने सुनाने की इजाजत दी, मैंने सुनाया, वो दुनिया को खुश रखती है, ऐसे मुस्कुराती है, खुद मगर जिंदगी से कितना घबराती है, और उसके दिल में कितना गम होगा जरा ये सोचो, जिसकी हर एक बात पर आंखें भर आती है। खुदा, जब तूने ही उससे मिलवाया था मुझको, ये नज्म भी उस तक पहुंचा ही देना, मेरे खत अगर अभी तक संभाल कर रखे हो, कहना कि इनको जला ही देना।